बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। आज फिर मैं आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूं। काफ़ी दिन से मैंने वीडियो नहीं बनाई, कुछ मसरूफियात की वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे छोटे बछड़ों को दूध किस तरह पिलाया जाता है। जो 1-2 दिन के होते हैं छोटे बछड़े, उनको दूध किस तरह पिलाया जाता है और किस तरीके से पिलाया जाता है, हम आप लोगों को वो दिखाएंगे। और लोगों को जो छोटे बछड़े होते हैं उनको हम दूध निप्पल के साथ पिलाते हैं। निप्पल आम मिल जाती है बाज़ार से, किसी भी जो जानवरों वाली शॉप होती है वहाँ से निप्पल आप लोगों को इजीली मिल जाएगी। वो बोतल के ऊपर आसानी से लग जाती है, ठीक है। तो आप लोग ढक्कन के ऊपर उसको लगा लें, हम आप लोगों को दिखाएंगे। और ढक्कन खोलें, अंदर दूध डालें, फिर ढक्कन जो है वो लगाएं, निप्पल लगाएं और छोटे बछड़ों को पिलाएं उसके साथ दूध। छोटा बछड़ा जो होता है 1-2 दिन का, उसको कम से कम आप जो है 3 लीटर दूध ज़रूर पिलाएं। कम से कम उसको जो है 2-3 माह जो है 3 लीटर दूध लाजमी पिलाएं, ठीक है नाजरीन। और दूध आपने किस वक्त पिलाना है, किस तरह पिलाना है, जब आप गाय की मिल्किंग करते हैं तो उसको गरम गरम जो होता है गाय का दूध फ़ौरन आप लोगों ने निप्पल के साथ पिलाना है, ठीक है नाजरीन। ये दूध निप्पल के साथ इसलिए पिलाया जाता है क्योंकि फार्मर हजरात जो होते हैं वो मिल्किंग जो है मिल्किंग मशीन के साथ करते हैं, तो इसलिए वो गाय के निप्पल से दूध नहीं पिलाते, क्योंकि वो फिर काफ़ी टाइमिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, काफ़ी मसाइल बन जाते हैं, जिसकी वजह से उस बछड़े को निप्पल के साथ ही दूध पिलाते हैं। कुछ फार्मर हजरात जो हैं, बड़े फार्मर हजरात, वो तो छोटे बछड़ों को रखते ही नहीं है, वो तो फ़ौरन बेच देते हैं, 1-2 दिन बाद उसको जो है वो बेच देते हैं। जो छोटे फार्मर हैं वो रख लेते हैं, उनको उनका फ़ायदा हो जाता है, वो बेच लेते हैं, कुछ पैसे वगैरह उनके बन जाते हैं, मुनाफा आ जाता है। तो इस तरह नाजरीन, अभी हम आप लोगों को वीडियो में दिखाते हैं छोटे बछड़ों को दूध किस तरह पिलाते हैं। आए वीडियो में देखते हैं, अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।